टाइम नहीं होना इज जस्ट एन एक्सक्यूज. दिस वॉज सेम फॉर मी दैट ये एक्सक्यूज ही होता है, हमको निकालना होता है. इफ यू आर वेरी मोटिवेटेड अबाउट समथिंग तो वो आप टाइम निकालोगे, जस्ट हैव टू फाइंड द वे आउट एंड दैट इज ऑल्सो अ पार्ट ऑफ दिस एग्जामिनेशन. So hi everyone and welcome back once again to the channel and welcome to the next interview of NABARD Grade A 2022 toppers. So today in the house we have another Sharma ji ka ladka who has set an example. So we have Ankit Sharma today in the house and who has cleared this examination in his very first attempt. So congratulations Ankit for achieving this and welcome to the channel. Thank you so much, sir. It has been a great support from the whole team and the guidance and the mentorship that was required for this exam. Wonderful. So, Ankit, we'll be starting from the introduction. So, I would like to know, in fact, the viewers would like to know about you, some brief introduction about you. So, I completed my graduation in 2017 in Electronics and Communication Engineering. After that, I have worked in corporate for around 2 years. After that, I gave IBPS PO exam 2020 and got back home of India. I have worked in a rural branch then for around 1.5 years. And then I was currently working with the Bank of India head office in Mumbai. I was posted in Mumbai right now. Okay, so then you are here. It was your first attempt at NABARD, right? NABARD, yes. Okay. So starting from that corporate world, Ankit, तो generally ऐसा लोगों के दिमाग में perception रहता है कि corporate world में जब हम होते हैं तो we do not get enough time to study or to do anything else. But you started it from the corporate world, then you come to a public sector bank. तो पहले वो मेरे को थोड़ा सा बताओ कि corporate sector को क्यों छोड़ने का मन हुआ and why did you choose that public sector bank? Yes, sir. The time was a constraint. That's why I chose a exam which has more number of vacancies first, so that my first motive ki pehle main isse bahar aata hu and then I will see how to proceed. And now coming back to the point ki kyun bahar aana tha, that was because it was around 2 years when I had joined that corporate company and there was nothing in terms of my skill upgradation, in terms of my learning. I was in a project where either no SH development I was doing or the testing part was also not with me. So I was just doing the customization in a pre-defined or preset tool. So that was just, you can say, another side of a data entry job, which any pass out or 12th pass out is doing. So I'm not disrespecting any job, but in terms of when I see myself being a graduate and having the skill set, I didn't found that kind of freedom or that kind of learning from there. So basically there was no value addition and that's why you decided to switch it off, right? Correct. So why only you decided for IBPS PO? There are various other government jobs, like we have SSC CGL also. We have, you know, other sectors jahan pe exams hote hain. To ye kya finance ki taraf jhukav tha pehle se? Matlab iske piche kya reason hai? Right, sir. I think we have seen or heard it in a very funny way कि एक engineering जब आदमी करता है तो उसके बाद वो सोचता है उसको क्या करना है. So even during the engineering time ही ना मुझे ये realize हुआ कि from the technical side ज़्यादा मेरा interest finance की तरफ है. When I used to read newspapers, when I used to see the articles, तो मेरा एक inclination उस time पे था. And after that, when I was working in that corporate world, तो मैंने realize किया कि MBA was majority of the people was doing. जो वहाँ से निकलते थे CAT देते थे, MBA करते थे. And then they were moving. Finance में जाने का वही एक रास्ता था वहाँ पे. I choose this way out because I didn't want to spend that huge amount of MBA in my portfolio and then spend again 5 to 10 years to repay it back and then I should start. वो भी 5-10 साल ले जाएगा. इससे better है कि get to a job which is in finance sector, government job ले लो, एक stabilization उसे आता. So that was my main reason to choose IBPS. Wonderful. ये भी एक अच्छा तरीका है कि MBA में क्यों पैसा खर्च करना है unnecessary. तो अगर इंटरेस्ट है बैंकिंग में या फाइनेंस में तो एग्जाम क्लियर कर लो, ज्यादा बेटर वो है. इनफैक्ट कैट का भी तो एग्जाम क्लियर ही करना पड़ेगा, उसके बिना तो होएगा नहीं, राइट? तो देन फ्रॉम पीएसबी टू NABARD, अब ये थोड़ा सा मुझे बताओ कि जब आप बैंक ऑफ इंडिया पहुंच गए हो, ठीक है, अभी आप बैंक ऑफ इंडिया से लास्ट आपने थे मुंबई में आप पोस्टेड, तो बैंक ऑफ इंडिया से NABARD की जर्नी के बारे में बताओ कि कैसे यू केम टू नो अबाउट NABARD एंड व्हाट आर दी, यू नो, व्हाट वर दी, व्हाट वाज दी एक्चुअल मोटिवेशन, बिकॉज ऑफकोर्स एग्जामिनेशन के लिए मोटिवेशन तो चाहिए ही होती है. तो कैसे फ्रॉम बैंक ऑफ इंडिया टू NABARD, वो जर्नी बताओ थोड़ी सी.
सो सर कैसे मुझे पता चला, आई हैड अ वेरी ओल्ड फ्रेंड हु वाज देयर इन माय स्कूल डेज, और यू कैन से आफ्टर व्हेन यू डू 11th एंड 12th एंड यू गो फॉर नीट जेई प्रिपरेशन. सो ही वाज इनटू यूपीएससी एंड ही वाज प्रिपेयरिंग फॉर दैट, एंड अलोंग विद दैट ही हैड अ प्लान बी फॉर नबार्ड. सो आई यूज्ड टू हियर हिज पर्सपेक्टिव एंड द लास्ट ईयर ओनली, लास्ट टू लास्ट ईयर आई थिंक ही क्लियर दैट एग्जाम एंड he had that motivation to clear NABARD, and he told me what are the pros and cons. Like, he only told me pros and how he can, how, why he choose that as a plan B, because jo impact wo wahan create kar sakta hai agar wo clear nahi hua. How NABARD is doing that, wo kaise ground pe kaam kar raha hai, how, aur jab usne join kar liya उसके बाद भी जो उसके एक्सपीरियंसेस थे वो मुझे बता रहा था कि ये जो स्कीम्स हैं, दिस इज थियोरेटिकली तो एग्जाम क्लियर करने के लिए हम पढ़ेंगे, बट व्हेन आई केम हियर आई एम एक्चुअली वर्किंग ऑन दैट. So that's how he told me about that exam, and after, last year only then I researched it myself and found that this is an organization which suits my portfolio, which suits my what mental space that I carry. So that's why I choose that I will write this exam. Okay, wonderful. Actually, NABARD mein hai wo cheez, matlab you are creating a direct impact on the, at least on the rural India. Yes, wonderful. So theek hai. Ab there is a perception among most of the people out there कि जो bankers होते हैं उनकी ज़िंदगी hell होती है और उनके पास नहीं होता time पढ़ने का. तो आप भी banker हैं, अब तो मैं थे बोलूँगा, आप भी banker थे, Bank of India में थे, मुंबई में posted थे, बहुत hectic वहाँ पे भी रहता होगा. So how did you manage that? I mean आपने भी clear किया है, और बहुत सारे लोगों की complaints रहती है कि यार हमें तो time ही नहीं मिलता पढ़ने का, बाकी bankers कैसे कर लेते, तो वो थोड़ा सा बताओ कैसे मैनेज हुआ. ये परसेप्शन तो सर ट्रू है, दिस इज नॉट जस्ट अ परसेप्शन, दिस इज द रियलिटी, और यू कैन से द हार्श रियलिटी कि बैंकर्स के पास टाइम तो नहीं है. मैं पहले ब्रांच में था, वहाँ पे भी 7-8 बजते थे, देन हेड ऑफिस में आया तो लोगों को लगता है शायद हेड ऑफिस में लोग चिल करते हैं, ऐसा नहीं है. वहाँ पे भी मेरे को 8-9 बजे हैं ऑन सम डेज, ऑब्वियसली रोज तो किसी को भी नहीं बजते हैं, बट या देर हैव बीन डेज एंड 8-9 नॉर्मली मैं घर पहुँचता था, एंड ऑब्वियसली मुंबई में ट्रैवलिंग का एक प्रॉब्लम था. सो व्हेन आई वॉज ट्रांसफर टू मुंबई, तो मैंने ऑन अ सीरियस नोट मैंने टाइम खरीदा है, बिकॉज मैं बीकेसी में पोस्टेड था एंड उसके आसपास का एरिया इतना कॉस्टली है कि जो बैंक आपको लीज देता है ना उसमें कुछ नहीं बनता है, और जिसमें बनता है या जितनी आपको लीज मिलती है दैट इज रियली फार अवे, अराउंड 20-30 किलोमीटर से, फिर वहां से आप ट्रैवल करो 1-1.5 घंटा, फिर ट्रैवलिंग में उतना टाइम जाएगा. सो आई डिसाइडेड कि यार मैं आउट ऑफ पॉकेट आई विल पे, बट मैं 3 किलोमीटर से दूर के डिस्टेंस पे आई वोंट गो. सो whatever lease I used to spend around every month, I was spending around 5,000 to 10,000 rupees out of my pocket to just save my time, or you can say to buy time. So that is true, then that's how I eliminated it. So basically when you have to do it, you have to, you know, when there is a will there is a way, wo aapko karna hi padega, right? So rather than complaining to hame us pe act kar rahe hain to zyada better rahega, right? ठीक है, तो थोड़ा सा स्ट्रैटेजी पे आते हैं, आप थोड़ा सा स्ट्रैटेजी डिस्कस करते हैं. और जब भी हम इससे पहले डिस्कस कर रहे थे तो आपने बताया था कि आपने आरबीआई का 2022 का इंटरव्यू भी दिया है, राइट? तो ऑफ कोर्स दैट आल्सो हेल्प्ड इन योर NABARD प्रिपरेशन, राइट? या ऑब्वियसली, लाइक आई मेंटेन्ड अ कंप्लीट साइकिल, लाइक इन 2021 आई स्टार्टेड माय प्रिपरेशन फॉर द रेगुलेटरी एग्जाम्स, एंड आई नेवर एट आई थिंक अ सिंगल डे आई broke my routine, to be honest. Like, and this was the only reason I was giving all the exams, like whatever the regulatory, from the regulatory aspect, so that mera routine break now. Because isme GA, ESI ka component itna zyada role play karta hai, so that you can never miss. And wo, jab aap exam ke notification ke time pe usko karne jaoge, to wo fir wo ek samundar ikattha ho jayega, aur you have to revise it multiply. So that's why I was giving the exam, and yes, obviously RBI I gave interview, and usse thoda pehle I think notification came, so maine exam fill karke rakha hua tha. There was only ARD component that was different, apart from that my whole preparation was on the lines with the exam. So basically from the last 2 years you are continuously studying general awareness and right. That government schemes all apart, right? Right, wonderful, wonderful Ankit. So now let's come to the strategy in detail. अगर हम start करें phase one से, तो what was the strategy in phase one? क्या था strategy phase one में, जो कि आपको लगता है कि बाकी लोग भी follow कर सकते हैं, या फिर आपकी कुछ uniqueness थी आपकी strategy में, या कुछ भी नहीं था, आप already उसमें well versed थे कि हाँ आपको सब कुछ आता है, तो कुछ बताओ phase one के बारे में. नहीं सर, actually this is the nature of these exams कि आपने अगर एक attempt भी दिया है एंड देन अगर आप नेक्स्ट अटेम्प्ट में भी जाते हो तो सब कुछ चेंज हो जाता है, बजट चेंज हो जाएगा, सर्वे चेंज हो जाएगा, तो वो पुरानी प्रिपरेशन का एज सच को फायदा रहता नहीं, आपको दोबारा ही एवरीथिंग फ्रॉम द जीए पार्ट टू एवरीथिंग आपको करना होगा. नाउ लेट्स, इफ आई टॉक अबाउट द स्ट्रेटजी,
So I'll be very honest in my strategy, and it is very subjective. That will also I tell you that you have to frame it yourself. आप देखो 10 लोगों को, then make it on your own. मैंने सबसे पहले अपना strength weakness analyze किया कि मेरे को किस किस चीज की जरूरत है. So जैसे मैंने IBPS दिया था, RBI भी मैं दे रहा था. So मेरा QRE का एक basic बना हुआ था. मैंने आई डिडंट टच्ड QRE फॉर NABARD वेरी ऑनेस्टली, बिकॉज वो क्वालिफाइंग भी है एंड द लेवल इज ऑल्सो नॉट सेम एज दैट इज आस्क्ड इन इवन आई कैन से IBPS PU मेंस और इवन RBI प्री, दैट इज द लेवल. सो मैंने वो नहीं किया एंड दिस इज समथिंग विच इज वेरी सब्जेक्टिव टू ईच पर्सनैलिटी. सो वो वैसे रहेगा. फॉर डिसीजन मेकिंग सेक्शन इफ आई कम अगेन, दैट इज अ क्वालिफाइंग सेक्शन एंड द RBI मैनेजमेंट में इतना तो आप पढ़ लेते हो कि आप डिसीजन मेकिंग में क्वालिफाइंग निकाल लोगे. So that again, I was very much relying on that कि वो मेरे एक basic बनी हुई है क्या theories and how decision making is done. So I didn't bother that because time भी इतना नहीं होता, that again वही banker के पास time का problem. Then let's come to computer, and then आपका IT background है तो again उतना computer आता है कि qualify भी हो जाए. Now the main my focus was कि ये जो ESI and ARD है ये merit भी आएगा and this plays the major role, बाकी qualifying हो जाएगा. So for that ARD section था which was a very new to me. वो मेरे को फर्स्ट टाइम पढ़ना था. आई कम्प्लीटली रिलाइड ऑन नोट्स, वट एवर वॉज अवेलेबल ऑन द चैनल एंड आई एम एनरोल स्टूडेंट दैट इज ऑल्सो देयर. सो समरी नोट्स थे, आई यूज टू रीड, आई यूज टू मेक नोट्स, एक शॉर्ट नोट्स. मेरे को आदत है, मैं डिजिटली नहीं पढ़ सकता हूँ. मेरे को है कि वो पूरी समरी का वो है, अगर 10 पेज की समरी है तो आई विल अगेन मैं उसको भी और छोटा करके 2 पेज का बना दूंगा. इतना मेरे को रेलिवेंट है और कॉन्सेप्ट्स आप रिवाइज उससे कर सकते हो. सो और मैंने प्रीवियस ईयर पेपर्स को एनालाइज किया जो NABARD के थे, वो इतना डेप्थ और इतना टेक्निकल एग्रीकल्चर नहीं पूछते हैं. बिकॉज अगर वो आपको जनरल कैटेगरी में अप्लाई करवा रहे हैं, एक बीटेक भी वो एग्जाम लिख रहा है, एग्रीकल्चर कोर पूछने के लिए उन्हें एग्रीकल्चर में अलग से वैकेंसीज निकाली है. सो आई एनालाइज दैट फर्स्ट कि इतना डीप में नहीं पढ़ना है, मेरे को बस पता होना चाहिए क्या एग्रीकल्चर में हो रहा है, क्या कंट्री में प्रॉब्लम्स चल रही हैं और हाउ द गवर्नमेंट इज टैकलिंग और व्हाट आर द बेसिक कॉन्सेप्ट्स. एंड ESI का मेरा बैकग्राउंड जो भी गवर्नमेंट, उसमें मेन कंपोनेंट प्ले करता है गवर्नमेंट स्कीम्स रिपोर्ट्स एंड द GA पार्ट. वो इकोनॉमिक्स के जो बेसिक कॉन्सेप्ट होते हैं वो नहीं पूछाते, तो मेरा RBI से भी एक बेस था एंड माई कॉन्टिन्यूस प्रिपरेशन हेल्प मी. यस यस, तो आई थिंक ये बहुत अच्छी बात है कि आई थिंक कुछ लोगों के दिमाग में ये परसेप्शन अगेन है कि NABARD इज मेंट फॉर ओनली एग्रीकल्चर बैकग्राउंड पीपल, बट जब हम देख रहे हैं टॉपर्स निकल के आ रहे हैं या हमेशा से ऐसा होता है तो नॉट एवरीवन आर फ्रॉम द एग्रीकल्चर बैकग्राउंड. इनफैक्ट अभी तक तो हमने जितने भी इंटरव्यू लिए कोई भी एग्रीकल्चर बैकग्राउंड का निकलने के लिए नहीं आया. सो यस, दिस इज समथिंग विच एवरीवन नीड्स टू अंडरस्टैंड. नाउ लेट्स कम टू फेज टू. अंकित, व्हाट वाज द स्ट्रेटजी इन फेज टू, हाउ डिड यू प्रिपेयर फॉर फेज टू? Okay, so that GA and ESI you have to be regular. There is no compromise. एक चीज तो आपकी हमेशा से चल रही है, GA और schemes आपने नहीं छोड़ा है पिछले 2 सालों में. अभी भी छोड़ा है या अभी भी पढ़ना है? नहीं, रिजल्ट के बाद अभी वो छूट गया है, तो वो नहीं छोड़ना था. वो तो मतलब बहुत इंपॉर्टेंट है. अगर आप कोई और भी एग्जाम लिख रहे हो तो वो करते रहोगे तो ये नहीं तो कुछ और निकल जाएगा. तो वो था. अब उसमें मैंने देखा एग्जाम का जो पैटर्न है, आउट ऑफ 200 मार्क्स 150 फॉर द सब्जेक्टिव English, ESI, NARD, सिर्फ 50 marks का there is that objective part. वो जो आपने phase 1 करा उससे आपका objective में आपको इतना challenge आएगा नहीं. Now comes to subjective part. अब again that is very subjective to me and my past experiences and my past learnings. And as you always say कि कोई भी learning आपकी कभी खराब नहीं जाएगी, चाहे आपने कहीं भी काम किया, चाहे आपको लग रहा था कि मैं यहाँ क्यों काम कर रहा हूँ या जो भी था, but so that was there. So when I was working in the corporate, वहां से मेरे mail writing skills, typing skills मेरे वहां develop हुए. And then when I was working in bank and then जब मेरे को head office में भी काम दिया तो it was not very core, but yeah, that was also related to writing writing letters or you can say FSDs or whatever the work was allotted to me. So मेरे को typing को लेके कभी challenge नहीं था and I was very sure कि मैं लिख भी लूँगा. मेरे को था content related कि मेरे को जितना content हो सकता है that I need to collect and that I need to frame it how it should look good in the exam and जो पूछा गया I deliver the relevant information only. So मेरा strategy simple था. I used to see the mocks कि mocks में क्या questions आए हुए. I used to think in my mind and मैं बस उसको pen paper पे I used to write it. कि ऐसा नहीं कि वो समझ भी आया, वो मेरे को ही समझ में आ रहा था कि मैं क्या कर रहा हूँ, पर मैं वो करता था. और उसके बाद में जो आपका solution paper होता था उसी का, उसमें मैं points देखता था कुछ ऐसा तो नहीं कोई चीज मेरे को miss हो गई, कोई data miss हो गया हो. So
वो मैं देखता था, दैट्स हाउ आई यूज टू एनालाइज इट, एंड आई यूज टू डू इट ऑन वीकेंड्स में. इसलिए 5 दिन में कॉन्टेंट इकट्ठा करता था, वीकेंड्स पे मैं इसको फ्रेम करके कुछ क्वेश्चन को मैं कर लेता था. तो दैट्स हाउ आई मेंटेन दिस स्ट्रैटेजी कॉन्टिन्यूसली. अपने फेज वन के बाद में ही मैंने इसको इतना प्रायोरिटाइज किया था, बिकॉज वो मेरा एक बैकग्राउंड ने मुझे हेल्प किया उसके अंदर. राइट, तो आई थिंक ये बहुत अच्छी चीज लगी मेरे को कि इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू आइडेंटिफाई योर स्ट्रेंथ, राइट. बिकॉज अगर आप टाइपिंग पे और अननेसेसरी मेहनत करने लग जाते हैं जिसका कोई यूज नहीं था, बिकॉज आपको वो ऑलरेडी आता है एंड यू आर ऑल्सो वेल, वेरी वेल इन आंसर राइटिंग स्किल्स. तो मतलब इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू आइडेंटिफाई योर स्ट्रेंथ एंड वीकनेस, राइट. ओके, लेट्स कम टू इंटरव्यू. द वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट इंटरव्यू में, वेयर यू हैव अ चांस टू शो योर पर्सनैलिटी. तो कैसे आपने प्रिपेयर किया एंड व्हाट वाज द एक्चुअल इंटरव्यू एक्सपीरियंस? तो क्या आपकी प्रिपरेशन से वो अलाइंड था या कुछ बिग बड़ा सरप्राइज मिला आपके एक्चुअल इंटरव्यू में, उसके बारे में बताओ. सो आई विल स्टार्ट फर्स्ट विद द मॉक इंटरव्यू दैट आई हैड विद यू. दैट वाज वन हेल ऑफ एक्सपीरियंस. मुझे लगा शायद ही मुझे कुछ आता है. आई गॉट अ फीडबैक, एंड सच नहीं कि कुछ नहीं आता. इवन यू डिडंट से इट दैट वे, यू सेड कि यू हैव द नॉलेज बेस बट यू आर नॉट एबल टू प्रोजेक्ट और प्रेजेंट इट कि आई विल बी एबल टू कन्विंस विद दैट आंसर. तो जब मैंने ये सुना, प्रिपरेशन आई वॉज डूइंग इंटरव्यू के लिए, दैट इज वेरी स्टैंडर्ड थिंग, सबको पता होती है दैट यू हैव टू रीड, एंड द सेम आई फॉलोड. आई रेड द एनुअल रिपोर्ट एंड द DDM रिपोर्ट ऑफ माई डिस्ट्रिक्ट एंड द स्टेट रिपोर्ट ऑफ द स्टेट दैट आई बिलोंग टू. आई वॉज स्टडिंग दैट, बट वेन आई गिव द मॉक इंटरव्यू आई हैड टू इंट्रोस्पेक्ट माई सेल्फ, आई हैड टू रीफ्रेम माई आंसर्स, एंड देन आई गिव मल्टीपल मॉक्स. की जो भी मुझे फीडबैक यहाँ से मिला था, आई यूज टू हिट एंड ट्रायल दैट विद द अदर चैनल्स वेर आई गेव माई मॉक इंटरव्यू, एंड मैं देखता था कि क्या रिस्पॉन्स है. अब ये भी काम कर रहा है कि इसमें भी देर आर सम फ्लॉज, तो मैं फिर से उसको मॉडिफाई करता हूँ. तो बाय द टाइम ऑफ इंटरव्यू आई वॉज रेडी विद माई आंसर, बट स्टिल आई हैड डाउट्स. एंड आई रियली वॉन्ट टू अगेन थैंक कि आपको, आपकी टीम को एंड अनु सर को. लास्ट डे ऑफ इंटरव्यू, आई थिंक इंटरव्यू से 10-12 घंटे पहले ही मैंने रात को रिक्वेस्ट किया दैट आई वॉन्ट someone to review my answer this one, because mere ko shayad abhi bhi itna convince nahi ho pa raha hu ki, because ek standard question hai that NABARD asks that why you want to come to NABARD, and ye wahi question tha. Mujhe pata tha ye pucha bhi jayega, to isko to main karta hu yaar, isko to this, aur ye sabse pehla question hoga. Tum jaisa first impression create karoge wo interview waisa hi jayega phir. And sir gave me instant feedback, wo jahan bhi the he I got to contact with him personally, and he guided me, he improvised that answer and I implemented the same. So when I went to the board, so the first question was introduce yourself, and after the introduction, when they heard ki okay I'm working in Bank of India or something, so the next question or the subsequent one came that so why NABARD, which I was, that was running in my mind throughout the night ki ye pucha jayega kya bolna hai. So on the lines what he said ki kaise usko, he gave me the structure, obviously content to mere ko hi banana hai. तो मैंने उनको बोला कि दिस इज अ नेचुरल प्रोफेशन, क्योंकि मैंने रूरल ब्रांच में काम किया था, आई वर्कड ऑन स्कीम्स, मैंने स्कीम्स KCC वगैरह डिलीवर की हुई है. तो आई टोल्ड देम कि यार मेरे को ब्रांच में सर ये चैलेंजेस आई फेस, तो बस यही रोक दिया. उन्होंने आगे सुना भी नहीं, लाइक अच्छा क्या चैलेंज आ गए ब्रांच में तुम्हें. सो आई फ्रेम देम कि ये चैलेंजेस थे फार्मर्स को, मल्टीपल विजिट्स और जो भी मुझे चैलेंज लगे मैंने उनको प्रेजेंट किया, लाइक कि ओके तो अब सॉल्यूशन भी यू टेल अस कि हाउ आर यू गोना कंट्रीब्यूट, आप क्या इसका सॉल्यूशन दोगे. तो आई गेव द सॉल्यूशन. अब मैं हेड ऑफिस में, आई वॉज इन IT डिपार्टमेंट, मतलब फ्रॉम ऑपरेशंस दे गिव मी दिस डिपार्टमेंट फॉर अ स्पेसिफिक प्रोजेक्ट. तो अब मेरा बैकग्राउंड भी था, मैंने फॉर्म में भी मेंशन किया था. मैंने जो आंसर किया कि चैलेंज में कैसे ठीक करूंगा, दैट वॉज फ्रॉम द बोथ परस्पेक्टिव कि ऑपरेशनली कैसे कर सकते हैं एंड फ्रॉम IT का क्या रोल रहेगा या डेटा साइंस का कैसे इसमें रोल रह सकता है, कैसे हम एंड टू एंड डिजिटलाइज कर सकते हैं इस प्रोसेस को एंड कैसे उस प्रोसेस को ट्रैक किया जा सकता है कि किस चीज में डिले है. सो दैट वॉज दैट आई थिंक played a role, they were very convinced with that answer. And after that, the questions were regarding, they asked me whatever you have read, they asked me to explain the whole chapter of NABARD annual report that I did. And again, one perspective I want to correct, ऐसा नहीं है कि इंटरव्यू में अगर 10 सवाल पूछे जा रहे हैं आपको 10 आने चाहिए. मैंने भी 2 में बोला था सर मुझे नहीं पता है, and that is a true fact. When ma'am asked me ki, they asked me I think about RIDF and NIDA ka difference, so I told them the difference. उन्होंने बोला अच्छा और भी डिफरेंस है इसके, मैंने एक और बताया, उन्होंने बोला और भी एक डिफरेंस है. फिर आई वॉज थिंकिंग, सो शी गेव मी अ हिंट कि दिस इज रिलेटेड टू आई थिंक इंटरेस्टेड और समथिंग, तो मैंने वो भी बताया. फिर दे सेड अच्छा और एक डिफरेंस भी है. देन आई गॉट स्टक कि आई डोंट रिमेंबर मोस्ट ऑफ, बिकॉज शी वॉज कॉन्स्टेंटली कि और बताओ और बताओ. तो आई सेड कि नो भाई यही, दिस इज द डेप्थ दैट आई नो. सो आई
gave up at that time. And same, the third panel member, sir, he asked me about the RRB cooperative structures and how they are evolving and why the cooperative banks are failing. That questions were asked. Okay, so most of the part of your interview was on the technical line. मतलब biodata based question आपसे नहीं पूछा हुए. अच्छा, ठीक है अंकित. So that is all. That's all which I wanted to discuss with you. चलते चलते अगर कोई message आप students को देना चाहते हैं तो you are most welcome. Okay, so from my journey only that I want to, if I had to motivate say to, if I can motivate a banker or any person, that time नहीं होना is just an excuse. This was same for me, that ये excuse ही होता है, हमको निकालना होता है. If you are very motivated about something, तो वो आप time निकाल लोगे, just have to find the way out, and that is also a part of this examination. आप वो clear करो तभी आप pre देने जा रहे हो. This is the first pre of that. So time, so we have to take out, and yes, sacrifices will be there in the journey. Like I sacrifice my sleep, social media, and social life. These three things are sacrificed from last 2 years for me, and that has given me a return of the fourth S, that is success. So that is the message to all. Wonderful, Ankit, wonderful. And chalte, I have won this book for you. Thank you. I hope you would like it. Definitely. All right, guys. So that was Ankit Sharma for us. I hope you have learned something from his journey. And yes, always remember, time नहीं है, time कभी भी तुम्हारे पास चल के नहीं आएगा. Alright, and I will see you in the next interview of this NABARD graded 2022 interview series. If you have enjoyed this video, hit the like button and share it with your friends, family, neighbor, भाई, दोस्त, भाईचारा, सबके साथ share कर दो. Alright, bye bye, take care and God bless.